लाल छतरी। अगर आपको डरावनी कहानियाँ पसंद हैं तो अभी सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि अगली कहानी आपके होश उड़ा सकती है। रात के ठीक 2 बजे थे। एक सुनसान रास्ते पर आर्यन अपने स्कूटर से लौट रहा था। चारों ओर घना अंधेरा और हल्की सी धुंध छाई हुई थी। तभी उसकी नजर पड़ी, सड़क के बीचों बीच एक छोटी सी लड़की खड़ी थी, जिसके हाथ में लाल छतरी थी। ना बारिश हो रही थी, ना धूप। फिर छतरी? आर्यन ने डरते हुए स्कूटर रोका और पूछा, तुम यहाँ क्या कर रही हो? लड़की ने बस मुस्कुराकर कहा, मुझे घर तक छोड़ दो। उसने लड़की को बैठा लिया, लेकिन जैसे ही पीछे मुड़कर देखा, पीछे कोई नहीं था। डर के मारे उसने जोर से ब्रेक मारा और गिर पड़ा। होश आया तो देखा वही लाल छतरी उसके पास पड़ी थी, पूरी तरह खून से सनी हुई। अगर ये कहानी पसंद आए तो दोस्तों के साथ शेयर करो। कमेंट में बताना अगली कहानी किस पर होनी चाहिए।